दोस्तों, पितृपक्ष के इन 16 दिनों में पितृपक्ष समाप्त होने से पहले किसी भी दिन कुत्ते को खिला देना, यह एक चीज होगा। सभी दुश्मनों का नाश, पितृदोष होगा तुरंत खत्म, राहु दोष, शनि दोष, मंगल दोष, सर पर छड़ी गरीबी का होगा अंत, यहां तक कि काल सर्प दोष भी छूमंतर से गायब हो जाएगा। पितृ जाते जाते ढेरों आशीर्वाद देंगे। दोस्तों देखिए, जो पितरदेव है इनका स्थान देवताओं से भी उत्तम होता है, इसलिए इसे हम पितृदेव कहते हैं। और इस वीडियो में मैं आप लोगों को पितरों के बारे में भी बताऊंगा। पितृ दो प्रकार के होते हैं। पितृ की हमें कैसे पूजा करना चाहिए, कौन सी दिशा में रह करके पूजा करना चाहिए, पितृ दोष लगने से हमारे जीवन में क्या समस्या आती है, पितृ दोष से कैसे छुटकारा पाए, क्या पितरा हमें सब कुछ प्रदान कर सकते हैं जैसे कि देवता प्रदान करते हैं, गया श्राद्ध कहां कराना चाहिए, पिंड के बारे में आप लोगों को संपूर्ण जानकारी विस्तार से बताऊंगा। जो पितृदेव होते हैं इसे गड़ा धन का स्वामी कहा जाता है। पितृधन, पितृदेव को नाग का भी स्वरूप माना जाता है। पितृदोष लगने के कारण हमारे जीवन तबाह हो जाता है। तो आज की वीडियो बिल्कुल भी मिस मत करना, नहीं तो आपको सारी जिंदगी पछताना पड़ेगा। और पितृ से आपको इतना पैतृक धन तो प्राप्त हो जाएगा जो कि आप अपने जीवन को बहुत ही आसानी से गुजार पाएंगे, क्योंकि पितरों को गड़ाधन का स्वामी कहा जाता है। पितृ प्रसन्न होते तो हमें गड़ाधन प्रदान करते हैं। तो आज के बड़े बिल्कुल ही मिस मत करना। देखिए, मेहनत तो करना चाहिए धन प्राप्ति करने के लिए, लेकिन कभी कभी ऐसा होता है काफी मेहनत करने के बाद भी सफल नहीं हो पाते, लक्ष्मी माता की कृपा नहीं हो पाती, तो टोने टोटके का अवश्य सहारा लेना ही चाहिए। टोने टोटके हम नॉर्मल शब्दों में बताने का प्रयास करें तो वो सरल विधि है। टोने टोटके जो कि कम समय में आपको पूर्ण रूप से प्रभाव दिखा देते हैं। तो यह वीडियो ध्यान से देखना। तो बरगद के वृक्ष में साक्षात शिवजी निवास करते हैं, आप सभी दर्शकों को पता होगा। तो पितृ पक्ष में क्या करना चाहिए? पितरों की मुक्ति के लिए बरगद के नीचे बैठ करके भगवान शंकर जी की पूजा करना चाहिए, स्तुति करना चाहिए। इससे हमारे जो पितरों की जो आत्मा है उन्हें काफी संतुष्टि मिलती है। बेल का जो वृक्ष है ये भी पितरों की आत्मा की शांति के लिए अति उत्तम माना जाता है। बेल के वृक्ष के नीचे में अगर घी का दीपक जलाया जाए, ओम पितृ देवताय नमः, इस मंत्र का जाप किया जाए तो हमारे पितरों के आत्म को शांति मिलती है। तो आज मैं आप लोगों ने जितने भी सवाल किए हैं उनका एक जवाब बना करके वीडियो बना करके आपके पूछे गए सवालों का जवाब दूंगा। आप में से अधिकतर लोग हमें सवाल कर रहे थे कि गया में पिंडदान में कितना समय लगता है। तो देखिए, वैसे तो गया में पिंडदान में 1 से 2 दिन लग जाता है, कभी कभी 3, 5 दिन, 7 दिन भी लग जाते हैं, लेकिन अधिकतम जो अवधि रहते हैं 3 से 5 घंटे के बीच में जो गया श्राद्ध होता है उसमें आप करा सकते हैं। आप में से अधिकतर लोग हमें यही पूछते हैं कि मृत्यु के बाद क्या करना चाहिए। जैसे कि किसी के दादाजी खत्म हो गए हैं, किसी के पिताजी खत्म हो गए, तो क्या करना चाहिए? तो देखिए, अगर आपकी पिताजी खत्म हो गए, दादाजी खत्म हो गए, तो पिताजी या फिर दादाजी की आत्मा की शांति के लिए बड़े बेटे को क्या करना चाहिए? श्राद्ध तर्पण, पिंडदान, ये बिल्कुल ही करना चाहिए। इससे उनके पितरों को काफी शांति मिलती है। और जो व्यक्ति अपने जीवन काल में चाहे आपके दादा हों, चाहे आपके पितृ खत्म हो गए हो, जैसे कि आपके पिताजी खत्म हो गए, उनके लिए श्राद्ध नहीं कराते, तो ऐसा माना जाता है। हमारे हिंदू धर्म में पूर्ण नामक नरक है। यहां पे पूर्ण नामक नरक से ही व्यक्ति अपने पिता को पूर्ण नमक नरक से जाने से बचाता है। अगर आप जो है अपने पितरों को श्राद्ध नहीं करते, तर्पण नहीं करते, तो मरने के बाद आपको पूर्ण नामक नरक में जाना पड़ता है। इसलिए अगर आप नरक से बचना चाहते हैं मरने के बाद, तो अपने पिता का अवश्य श्राद्ध कराइए। आज की वीडियो ध्यान से देखिए। तर्पण करने से क्या होता है, आप में से अधिकतर लोग पूछते हैं। तो देखिए, तर्पण का मतलब है तृप्त। ऐसा माना जाता है पितरलोक में 15 दिनों के लिए पानी खत्म हो जाता है। इसलिए अपनी भूख प्यास शांत करने के लिए जितने भी हमारे पूर्वज हैं, परिजन हैं, जितने भी हमारे मरे हुए जो रिलेटिव रहते हैं, मृत आत्मा होते हैं, ये धरती लोक पर आ जाते हैं। और उनकी यह छूदा यही धरती लोक पर अगर आप तर्पण करते हैं, इनके माध्यम से उन्हें प्राप्त होता है और उन्हें जो है काफी आत्म संतुष्टि मिलती है। और जब वो 15 दिन यहां तक रहने के बाद अपने धाम वापस जाते हैं, तो आप लोगों को खूब सारा आशीर्वाद देकर के जाते हैं, खाली हाथ नहीं जाते। इसलिए हमें पितरों को अवश्य सारी चीज हम जितनी भी वीडियो में बता रहे हैं, तर्पण क्रिया अवश्य करना चाहिए। पितृपक्ष में किसी की मृत्यु हो जाए तो क्या होता है, आप में से अधिकतर लोग पूछ रहे थे। उस दिन भी मैं वीडियो में बताया था। तो देखिए,
अगर पहली पीढ़ी स्वर्ग में चली जाती है तो मोक्ष हमें सीधे प्रवेश करते हुए, अगर कोई भी व्यक्ति मर जाते हैं तो सीधा मोक्ष में प्रवेश करते हुए भगवान के साथ मिल जाते हैं, भगवान के खुले द्वार पे जाते हैं। आप में से अधिकतर लोग हमें ये कमेंट करके पूछते हैं कि श्राद्ध के दिनों में क्या नहीं करना चाहिए। तो श्राद्ध के दिनों में ध्यान से सुन ले। पितृपक्ष में मांसाहारी भोजन नहीं करना चाहिए। हो सके तो नाखून, बाल, दाढ़ी बिल्कुल ही मत बनवाना, इससे पितरा दोष लगते हैं। आप में से अधिकतर लोग हमें कमेंट करते हैं कि क्या बेटी पितृपक्ष कर सकती है। देखिए, वैसे तो पितृपक्ष बेटे ही करते हैं, अपने जो है मरे हुए परिजनों के श्राद्ध करते हैं। बेटी ही बेटी अपने पिता की श्राद्ध करती हैं। लेकिन अगर आपके घर में कोई परिजन नहीं है, आप अकेले हैं, कोई महिला अकेली है, कोई बेटी अकेली है, तो जो है अपने पिता का या फिर जो भी उनके परिजन हैं उनका श्राद्ध कर सकते हैं। इसमें किसी भी प्रकार का दोष नहीं लगते। क्या स्त्री तर्पण कर सकती है? बिल्कुल ही, कोई भी स्त्री, विवाह जो स्त्री है, अविवाहित जो स्त्री, वो भी तर्पण कर सकती हैं। अगर घर का कोई सदस्य नहीं है, घर के सारे सदस्य मर चुके हैं या फिर कोई आपके परिजन नहीं है, तभी इस स्थिति में कर सकते हैं। पितृपक्ष में महिलाओं को क्या करना चाहिए तो ध्यान से सुनिए। पितृपक्ष में जितने भी महिला है, हमारे गरुड़ पुराण में बताया गया है कि पति और पत्नी ये दोनों मिलकर के तथा महिला भी अपने पितरों के शांति के लिए ओम पितृदेवताय नमः इस मंत्र का जाप करना चाहिए ताकि उनके पितरों की आत्मा को शांति मिले। रूठे हुए पितरों को कैसे मनाएं? तो प्रतिदिन हो सके, अगर आपके पिता है तो प्रतिदिन केवल आप जो है हनुमान जी महाराज के हनुमान चालीसा पढ़ना शुरू कर दीजिए। इससे पितरों की आत्मा को शांति मिलती है, क्योंकि हनुमान जी महाराज की कृपा से ही ऐसा माना जाता है। हमारे पितरों को पितृलोक की प्राप्ति होता है और हनुमान जी महाराज ऐसा माना जाता है। स्वधा देवी के माध्यम से हनुमान जी महाराज ही स्वयं हनुमान जी महाराज ने ये विधान बनाया था कि स्वधा देवी के माध्यम से पितरों को जो भी तर्पण किया जाता है वह प्राप्त हो, क्योंकि हनुमान चालीसा पढ़ते हैं। हनुमान चालीसा कोई साधारण चालीसा नहीं, इसके पन्ने से हमारे बुरे कर्म की भी जो समाप्ति होती है। हमारे पूर्व समय में कितने भी हम बुरे कर्म कर बैठे होते हैं वो दूर होते हैं, और ऐसा माना जाता है हनुमान चालीसा पढ़ने से हमारे जो है पितृदोष भी दूर होते हैं, और हनुमान चालीसा पढ़ने से हमारे पितरों की आत्मा को भी शांति मिलती है। इसे साधारण मत समझना। इसके बारे में मैं अच्छे वीडियो बना करके बता दूंगा। और श्राद्ध पक्ष में हो सके, पितृपक्ष में तो ज्यादा से ज्यादा आप दान देने की कोशिश करना। जैसे कि गरीब है, अपंग है, विधवा, ये जो महिला है, इन्हें दान देने की कोशिश करना। गीता दान जरूर करना ऐसा माना जा रहा है। जो व्यक्ति पितृ पक्ष में गीता दान करते हैं, ऐसे व्यक्ति के पूर्वजों की आत्मा को काफी शांति मिलती है। ऐसे व्यक्ति फिर मरने के बाद सीधे भगवान के धाम चले जाते हैं। ऐसे व्यक्ति के जीवन में जीते जी धन की कमी नहीं होती। पितरों को मोक्ष कैसे मिलता है? तो धर्मशास्त्र ऐसे करते हैं, ऐसे कहते हैं, हरिद्वार में आकर के श्राद्ध अगर कोई भी देखिए अपने पितरों के नाम से जो है श्राद्ध करा देते हैं। गंगा जो है, जो भी कंडीशन होती है पितर पक्ष कराने की, हरिद्वार में जाकर के करा देते हैं, तो उनकी आत्मा को काफी शांति मिलती है, उन्हें मोक्ष की प्राप्ति होती है। बहुत से लोग गया पिंड भी कराते हैं। पिंडदान में क्या क्या लगता है? तो बहुत सारी जो भी सामग्री है। आप में से बहुत से लोग हमें कमेंट करके पूछ रहे थे कि गुरुजी पिंडदान में क्या क्या लगते हैं। कुछ सामग्री हमें पता नहीं, जैसे कि जौ है, कुशा है, काला तिल है, सफेद फूल है, ये सब हमारे पितरों की आत्मा की शांति के लिए लगते हैं। क्या पितरों को भोजन पहुंचता है? तो धर्म ग्रंथों के अनुसार ब्राह्मणों के साथ वायु रूप में पितृ भोजन करने आते हैं, और ऐसे मान्यता है कि ब्राह्मणों द्वारा किए गए भोजन सीधे पितरों तक पहुंचता है। इसलिए विद्वान ब्राह्मणों को पूरे सम्मान और श्राद्ध के साथ आपको जो है भोजन कराना चाहिए। इस पितृ तृप्त होकर के सुख समृद्धि का आशीर्वाद देते हैं, और बिल्कुल ही पितरों तक जो खाया हुआ ब्राह्मणों के भोजन होते हैं वो वायु रूप में पहुंचते हैं। पिंड क्यों बनाए जाते हैं? पितरों की आत्मा को अक्षत पुण्य और मोक्ष की प्राप्ति हो सके, इसलिए पितरों को चावल का पिंड दिया जाता है। चावल की तासीर ठंडी मानी जाती है, और चावल को शीतलता देने वाला भोजन माना जाता है। पितरों को शांति मिले लंबे समय तक, इसलिए वह जो है इस प्रकार से हमें जो है पिंड बनाना चाहिए, पिंडों का दान करना चाहिए। श्राद्ध नहीं करने से क्या होता है? देखिए भाई, श्राद्ध नहीं करने से पितृ दोष लगते हैं, और जिनके जीवन में पितृ दोष लग जाए उनका जीवन फिर बिल्कुल ही बदतर हो जाते हैं, नरक जैसा हो जाते हैं। ऐसे व्यक्ति की वंश वृद्धि कभी आगे नहीं बढ़ती।
आपकी अध्यात्म उन्नति नहीं हो पाती। सबसे बड़ा दोष पत्नी और संतान पर लगता है, विवाह संपन्न नहीं माना जाता। जीवन भर पति पत्नी के झगड़ों में गुजर जाते हैं, संतानहीन जीवन हो जाता है, संतान बिगड़ जाती है, श्राप लग जाता है, काल सर्प दोष लग जाते हैं। जिन्हें पितृ दोष लगा हो, ऐसे व्यक्ति की फिर जल्दी मृत्यु भी हो जाती है। ऐसा धर्मशास्त्र में लिखा है। आप में से अधिकतर लोग ये पूछते हैं कि पिंडदान कहां कहां होता है, तो माना जाता है ये जो पिंडदान है ये गयापुरी में होता है। वर्तमान में गया में 48 स्थान है, जहां गया में आज भी वर्तमान समय की बात करूं तो 48 स्थान है जहां पे पिंडदान किया जाता है। पितृ कितने प्रकार के होते हैं? तो पुराणों के अनुसार पितरों को 2 भागों में बांटा गया है। एक जो बोलते हैं दिव्य पितृ, दूसरे को मनुष्य पितृ। दिव्य पितृ जो होते हैं ये मनुष्य और जीवों के कर्मों के उधार पर उनका न्याय करते हैं और आर्यमा को पितरों का प्रधान मानते हैं। वही इनका न्यायाधीश यमराज भी होते हैं। दर्शकों, भगवान विश्व की नगरी मोक्ष नगरी है, जिसे हम गया के नाम से जानते। यहां जाकर के कोई भी व्यक्ति श्राद्ध करा देते हैं तो पितरों की आत्मा को शांति मिलती है। आपका यह भी सवाल है कि आप कमेंट में पूछ रहे थे कि गया में पिंडदान में कितने पैसे लगते हैं। तो देखिए, गया में पिंडदान में एक हमने सर्वे किए तो उसमें पता चला कि 5 से 7 हजार रुपए में पिंडदान में जो खर्चा आ जाते हैं, और जो नॉर्मल कराते तो 500 में भी हो जाता है। ये आपके ऊपर डिपेंड करते हैं। गया जाने से पहले क्या करना चाहिए? अगर आप गया जाना चाहते हैं अपने पितरों की आत्मा की शांति के लिए, तो गया जाने से पहले हो सके तो आप पहाड़ों को कुछ दान करके जाइए, कुछ छोटे बच्चे को दान करके जाइए, हो सके तो गरीब एवं असहाय लोगों को दान करके जाइए। इससे आपके जो गया जाने के मार्ग में कठिनाई आती है, परेशानी आती हो, दूर हो जाती है। आप में से अधिकतर लोग ये पूछ रहे थे कि त्रिपिंडी श्राद्ध हमें कब करना चाहिए। तो श्राद्ध का अनुष्ठान या एक योगदान होता है जो कि मृत पूर्वजों की आत्मा को शांति के लिए किया जाता है। तो त्रिपिंडी श्राद्ध करने के लिए शुभ दिन कौन सा है? तो देखिए, पंचमी, अष्टमी, एकादशी, 13, 14, श्रावण, कार्तिक, पौष मास, फागुन, बैसाख जैसे महीने में जो है त्रिपिंडी श्राद्ध कर सकते हैं। और त्रिपिंडी श्राद्ध के बारे में भी सारी जानकारी बताऊंगा। तो त्रिपिंडी करने से क्या फायदा होता है, तो ऐसा माना जाता है त्रिवंडी श्राद्ध करने से पितरों को प्रेत बाधा और अकाल मृत्यु से मरने के बाद जो कठिनाइयां आती हैं, जो परेशानी आती है, वो दूर हो जाती है और मोक्ष की प्राप्ति होती है। त्रिपिंडी श्राद्ध जो होते हैं, इससे जो पितर की जो आत्मा है भटक रही, उन्हें मोक्ष की प्राप्ति होती है। पितृदोष से क्या होता है? देखिए, अगर आपके जीवन में पितृदोष लगा हो तो आपके जीवन भयानक हो जाता है। अब जहां भी जाके आपको असफलता हासिल होना शुरू हो जाती है। पितृदोष कितने प्रकार के होते हैं? तो ऐसा माना जाता है, धर्मशास्त्रों में पितृदोष 2 प्रकार के लगते हैं। इसके बारे में बताऊंगा। पितृदोष से मुक्ति पाने की कुछ उपाय बता दीजिए। तो पितृदोष से मुक्ति पाने के बहुत सारे उपाय हैं। आप जो है गया में जा सकते हैं तो कुछ उपाय को कर सकते हैं। परिवार के सभी सदस्यों से बराबर मात्रा में सिक्के इकट्ठे करें, उन्हें किसी मंदिर में जाकर के दान कर दें। तो परिवार के अगर किसी लोगों में पितृदोष लगा हो और आपको पता नहीं है तो पितृदोष दूर होते हैं। कपूर जलाने से देवदोष और पितृदोष का समान होता है, ऐसा हमारे धर्मशास्त्र में माना गया है। कौवे, चिड़िया, कुत्ते और गाय को रोटी खिलाने से भी पितृदोष दूर होते हैं। पीपल या बरगद के वृक्ष में जल चढ़ाते रहना चाहिए, इससे भी पितृदोष दूर होते हैं। हां, एक बात आप सभी दर्शकों को बताने का प्रयास करूंगा। दक्षिण मुखी मकान में अगर आप रहते हैं तो भयंकर पितृदोष लगते हैं। कदापि दक्षिण मुखी मकान में आप बिल्कुल ही मत रहना, इससे पितृदोष जल्दी लगते हैं और हमारे जीवन में काफी कठिनाइयां आती हैं। बंधे हुए पितरों को कैसे खोले? तो प्रतिदिन घर में, क्योंकि आप में से अधिकतर ऐसे लोग हैं जिनकी पितृ बंध जाते हैं और ऐसे प्रेत आत्मा बन करके नुकसान पहुंचाते हैं, भूत प्रेत बन जाते हैं। हमें कई लोग कमेंट करके पूछते हैं। तो देखिए, प्रतिदिन घर में गीता का पाठ करने से जो बंधे हुए पितृ आत्मा है, आत्मा को काफी शांति मिलती है और मौसम की प्राप्ति होती है। आप गया श्राद्ध करा दीजिए, बंधे पितृ खुल जाते हैं, आपको नुकसान फिर नहीं पहुंचा पाते हैं। कैसे पचाने के घर में पितृदोष लगे हुए हैं? पितृदोष होने पर व्यक्ति की जीवन में संतान सुख नहीं मिल पाता। नौकरी और व्यवसाय मेहनत करने के बावजूद भी आपको सफल प्रदान नहीं कर सकती है, यानी कि आपको हानि मिलना शुरू हो जाती है। परिवार में कलह क्लेश बने रहते हैं, झगड़े लड़ाई होने लगती है। परिवार में किसी न किसी व्यक्ति को सदा बीमारी ग्रसित रहते हैं। परिवार में विवाह योग्य जो लोग रहते हैं उनका विवाह नहीं हो पाते। तो इस कंडीशन में समझ सकते हैं कि पितृदोष है। पितरादेव की पूजा कहां कहां होती है।
तो वैसे पितृदोष दूर करना चाहते हैं तो पितृपक्ष में अगर आप अपने पितरों के श्राद्ध कराना चाहते हैं तो ऐसा माना जाता है। त्रिंबकेश्वर, नासी, गया, रामेश्वर, हरिद्वार और उज्जैन में ही जो है पितृदोष की पूजा हो, ये सब पितृदोष से छुटकारा आप पा सकते हैं। पितरों की शांति के लिए क्या करना चाहिए? तो पीपल के वृक्ष पर दोपहर में जल, पुष्प, अक्षत, दूध, गंगा जल, काले तिल ये सब चढ़ाना चाहिए। तो स्वर्गीय परिजनों का स्मरण करके भी ये सब सारे चीज चढ़ाने से पितरों की आत्मा को शांति मिलती है। शाम के समय में दीपक जलाए नागे स्तोत्र का पाठ कर सकते हैं, महामृत्युंजय मंत्र का पाठ कर सकते हैं, रुद्र सूक्त का पाठ कर सकते हैं, स्रोत का पाठ कर सकते हैं। इससे पितरों की आत्मा को शांति मिलती है। पितृदोष से मुक्ति कैसे पाएं? तो पितृपक्ष में निमित्त रूप से प्रतिदिन पीपल या बरगद के पेड़ पर जल चढ़ाएं, काला तिल चढ़ाएं, इससे पितृदोष से मुक्ति मिलती है। पितृपक्ष में जाकर आप अपने पितरों की जो है नाम से श्राद्ध करा सकते हैं। मैं कई बार इस वीडियो में कम से कम 10 से 12 बार बता चुका हूं, लेकिन आप लोग जितने भी कमेंट किए सभी के लिए मैं वीडियो बना रहा हूं। जितने भी क्वेश्चन हैं सबका आप लोगों के सवाल दे रहा हूं। त्रिपिंडी श्राद्ध कैसे किया जाता है? उस टाइम जो अभी वीडियो की कुछ ही समय में नहीं बता पाया था, तो त्रिपेंडिस श्राद्ध में ब्रह्मा, विष्णु और महेश इन तीनों की प्रतिमा की प्राण प्रतिष्ठा करके पूजन करने का विधान होता है। देखिए, हमें जो आत्मा परेशान करती हैं उनके लिए अनिष्ठान गोल शब्द का प्रयोग करके हम जो है त्रिपिंडी श्राद्ध करा सकते हैं। कई बार ऐसे होते हैं ना, गोत्र के बारे में पता नहीं चलता। बहुत सारे ऐसे आत्मा होते जो कि नुकसान करते हैं। त्रिपिंडी श्राद्ध वैसे तो जो मृत आत्मा अकाल मृत्यु जो मरे, जिनके बारे में आपको पता भी नहीं है, फिर आपके घर के परिजन को ऐसे मर गए जिनके बारे में आपको पता नहीं, त्रिपिंडी श्राद्ध करा दीजिए, उनकी आत्मा को जल्दी मुक्ति मिलती है। पितृपक्ष में हमें पानी कैसे देना चाहिए? तो श्राद्ध कर्म करते हुए किस प्रकार से पानी देना चाहिए, आइए ध्यान से जान लीजिए। तो पके हुए चावल, दूध और काले तिल मिलाकर पिंड बनाए जाते हैं। इन पिंडों को मृत व्यक्ति के शरीर का प्रतीक माना जाता है और पिंडों पर अंगूठे की मदद से धीरे धीरे जल चढ़ाया जाता है। इस संबंध में ऐसा मान्यता है कि अंगूठे से पितरों को जल देने से जो पितर होते हैं तृप्त होते हैं और उनकी आत्मा को शांति मिलती है। या पितृपक्ष हमें नए कपड़े खरीद सकते हैं। पितृपक्ष हमें ध्यान दीजिए, कभी भी नए कपड़े नहीं खरीदना चाहिए, इससे हमारे पितृदेव नाराज होते हैं। पितृदेव को कदापि आप जो 15 दिन तक नाराज मत होने दीजिए, क्योंकि पितृदेव प्रसन्न होंगे तो आपके जीवन में कठिनाई है, परेशानी है, समस्या है, सबको दूर कर देते हैं और जितना ज्यादा कोशिश करे पितरा आपसे प्रसन्न हो। पितृपक्ष में हम बहुत सारे भी और भी वीडियो आगे भी उपाय बताते जाएंगे। वो सारे उपाय में से जो उपाय अच्छा लगे वो उपाय करते जाइए। आप में अधिकतर लोग हमें कमेंट करते हैं, क्या गुरुजी हम पितृपक्ष में अंडे खा सकते हैं? तो देखिए, पितरा पक्ष में अंडे वगैरह बिल्कुल ही मत खाना, क्योंकि आपके पितृ आपके साथ में आए हैं, आपको देखने के लिए आए हैं, मिलने के लिए आए हैं। 15 दिनों के लिए हम पहले भी कई वीडियो में बता चुके हैं और एक वीडियो में भी बोले थे कि पितृदेव 15 दिनों तक केवल यहां पे अपने तर्पण श्राद्ध कराने के लिए नहीं आते, वो अपने पूरे परिवार को खुशहाल देखने के लिए आते हैं। अगर आप दुखी हैं तो आपको दुखी जीवन को सुखी में बदल सकते हैं, इसलिए पितृ को प्रसन्न करें। प्रसन्न होते हैं तो हमें पैतृक धन देते हैं। पितृ हमारे प्रसन्न होते हैं तो जाने से पहले हमारे जीवन के कष्ट को दूर करके जाते हैं। पितृ का जो स्थान है देवताओं से उत्तम होता है, इसलिए हो सके तो पितरों को जितना ज्यादा हो सके प्रसन्न करने की कोशिश करें और पितरों की आत्मा के लिए पितृ प्रसन्न रहे। इसलिए जो कौवे हैं, चींटियां हैं, इनको शक्कर खिलाएं, आपसे जैसा बन सके गरीबों को दान करें। इससे पितृदेव प्रसन्न होते हैं और आपके जीवन की इच्छा कितना भी बड़ी कठिनाई उसे तत्काल समाप्त करने में समर्थमान है, क्योंकि पितरों का स्थान देवताओं से भी उत्तम है। पितृपक्ष में कौन सा पक्षी हमारे पितरों के रूप में आते हैं? तो हमारे धर्मशास्त्र ऐसे कहते हैं कि जो कौवा है ये पितरों के रूप में ये हमारे घरों में आते हैं, हमारे घर में आकर के हमारे देख रेख करते हैं। यानी कि कहने का मतलब है कि हम क्या करें क्या नहीं करें, सारे चीजों को पितरपक्ष हमें पितृदेव कौवा बनकर के आते हैं, देखते हैं, भोजन ग्रहण करते हैं और यमराज का भी प्रतीक माना जाता है। कौवे की शनिदेव भी सवारी करते हैं। पितृपक्ष में कौन सा पाठ करना चाहिए? तो पौराणिक ग्रंथों के अनुसार पितृसूक्त का पाठ करने से पितृदेव प्रसन्न होते हैं। आप गूगल में सर्च करके देख लीजिए, इसके किताब आती है। अब ये जो है अपने जा करके किसी भी आसपास के जो पुस्तक की दुकान है वहां पे खरीद सकते हैं।
आप में से अधिकतर लोग ये पूछते हैं कि जैसे कि गुरुजी आप मित्र पक्ष के बारे में सारे जानकारी बता रहे हैं, तो क्या अमावस्या को झाड़ू खरीद सकते हैं? तो देखिए, झाड़ू अमावस्या के दिन आप बिल्कुल ही मत खरीदें। क्यों मत खरीदें? क्योंकि अमावस्या के दिन झाड़ू घर से बाहर फेंका जाता है। झाड़ू जो होता है, अगर ये आपके घर में झाड़ू टूट गए हैं तो इसे कुलक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है। जो अच्छे झाड़ू हैं, जो सालों तक योग्य है, इसे लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है। तो कदापि आप जो है ध्यान दीजिए, अमावस्या के दिन झाड़ू मत खरीदना। झाड़ू खरीदना है तो एकादशी है, तेरस है या फिर पूर्णिमा का दिन खरीद सकते हैं। श्राद्ध में ब्राह्मणों को क्या खिलाना चाहिए? देखिए, सर्वप्रथम आपको कुत्ते, गाय, कौवे, चींटी, देवता और पितृदेव को जो है तर्पण कराने के बाद, कुछ देने के बाद ही ब्राह्मणों को भोजन कराना चाहिए। और क्या खिलाना चाहिए? तो ब्राह्मणों को जो अवश्य बन पाए वो चीज खिलाइए। लेकिन हां, आपको कुछ मात्रा में काले तिल ब्राह्मणों के भोजन में डाल देना चाहिए, ताकि आपके ऊपर पितृ ज्यादा प्रसन्न हो। जो काले तिल होते हैं, पितरों को जल्दी प्राप्त होता है। पितृपक्ष में क्या खाएं क्या ना खाएं, तो देखिए, पितृपक्ष में हो सके तो ध्यान से सुनिए। ऐसा माना जाता है कि साग, मूली, लौकी, खीरा ये खाना चाहिए। और श्राद्ध में सरसों का साग, मूली, लौकी और खीरा न तो स्वयं खाना चाहिए, ना किसी दूसरे को देना चाहिए, इससे दोष लगते हैं। पितृपक्ष में गाय को क्या खिलाना चाहिए? तो आपसे जैसा हो सके गाय को पितृपक्ष में ग्रास खिलाइए, दुर्वा घास खिलाएं, रोटी खिलाइए, चावल खिलाइए, काले तिल का लड्डू। अगर आप 15 दिनों तक गाय को खिलाते हैं तो आपकी कुंडली में धन योग को लेकर के आते हैं। अगर आपकी कुंडली में किसी भी प्रकार के दोष चल रहे हैं, चाहे नवग्रह का दोष हो, वो दोष दूर हो जाते हैं। और आप सभी दर्शक जानते हैं कि गौ माता की शरीर में 33 कोटि देवी देवता निवास करते हैं। पितृपक्ष में काले तिल का लड्डू खिलाना शुरू कर दीजिए। अत्यंत इसे लाभकारी माना जाता है। पितरों की शांति के लिए गीता का कौन सा पाठ करना चाहिए? तो श्राद्ध पक्ष में हमें गीता के 7वें अध्याय का पाठ किया जाता है। पितृपक्ष के पितरों की आत्मा को शांति के लिए इस अध्याय का नाम है ज्ञान विज्ञान योग। इस अध्याय का पाठ श्राद्ध में जितना हो सके उतना करने का प्रयास करें। इससे पितरों को तृप्ति मिलेंगे और पितृ दोष से तत्काल मुक्ति मिलेगी। और हां, अभी तक लाइक नहीं किए तो लाइक जरूर कर देना। और कमेंट बॉक्स में अभी तक ओम पितृ देवताय नमः नहीं लिखे हैं तो बिल्कुल ही लिख दीजिए। पितृपक्ष में हमें कौन सी चीजों का दान करना चाहिए जिससे हमारे पितरों की आत्मा को शांति मिले, हमारी अध्यात्म उन्नति हो और पैतृक धन की प्राप्ति हो? तो देखिए, काले तिल का दान जितना ज्यादा पितृपक्ष में करेंगे उतना ज्यादा प्रसन्न होंगे और आपको धन दौलत देकर के जाएंगे और अब के वंश भी बढ़ाने का काम करेंगी। घी और अगर गुड़ का दान करना, इस तरह पक्ष में तो पितृदेव अत्यंत प्रसन्न होते हैं। पितृदेव और आपको आकस्मिक धन की भी प्राप्ति करा देते हैं। वस्त्र का दान कराते हैं तो पितृदेव आपके ऊपर बहुत ही ज्यादा और प्रसन्न होते हैं। आपके जीवन में आ रही चल रही जो समस्या उसे दूर करते हैं और ऐसा माना जाता है गौदान करा देते हैं, भोजन दान करा देते हैं। पितृपक्ष में तो फिर पितृ आपके जीतने भी आपके पितृ सारे पितृ प्रसन्न हो जाते हैं और आपको देव तुल्य बना करके पितृपक्ष हमें ध्यान से सुनिए। पितृपक्ष में बहुत से लोग बोलते हैं कि हमें गुरुजी पितृ हमें सपने में आते हैं। इसका मतलब क्या होता है? तो पितृपक्ष में अगर आपको आपके पूर्वज सपने में हंसते हुए नजर आ रहे हैं तो आपके पितृ प्रसन्न है। अगर सपने में आपके पितृ रोते हुए नजर आ रहे हैं, फिर भूखे प्यासे नजर आ रहे हैं, तो आपके पितृ को मोक्ष की प्राप्ति चाहिए। आपके पितृ भटक रहे हैं, उनके लिए गया श्राद्ध करा दीजिए। उनके लिए आप जो अच्छे कर्म करने का प्रयास करें, दान दक्षिणा करें, तो इससे आपके पितरों की आत्मा को शांति मिलेगी। उनके नाम लेकर के आप कराइए। आप में से अधिकतर लोग ऐसे हैं जो कि हमें कमेंट करके पूछते हैं कि पितरा पक्ष हमें गुरुजी आप ये बता दीजिए कौन सा फूल चढ़ाना चाहिए जिसे हमारे पितृ प्रसन्न हो। तो पितरों के लिए जो सफेद कलर की फूल होता है ये बहुत ही अच्छा माना जाता है, क्योंकि जो सफेद रंग होते हैं सात्विक का प्रतीक माना जाता है और आत्मा का कोई रंग नहीं होता। आत्मा का इस प्रकार से माना जाता है, हमारे धर्मशास्त्र में आत्मा का कोई रंग नहीं होता। और पितृदेव क्या है? आत्मा है तो आत्मा का कोई रंग नहीं होता। पिछले वाले वीडियो में भी बताया था कि पितरों के देवता का नाम क्या है। तो पितरों के जो देवता है, देखिए जो पितरों के देवता है ये आर्यमा है और ये महर्षि कश्यप की पत्नी देव माता अदिति के पुत्र हैं। और अदिति के पुत्र होने के कारण ये इंद्र के भाई हैं। आप में से अधिकतर लोग कमेंट करके पूछ रहे थे उस दिन की गुरुजी पितरों को जल देते समय क्या बोलना चाहिए।
जिससे हमारे पितरों को जल्द तुरंत प्राप्त हो जाए, तो जल देते समय आप क्या करें? वसु रूप में मेरे पितृ जल ग्रहण करें और तृप्त हों। इस प्रकार से आपको बोलना है। और एक मैं नीचे में मंत्र बता रहा हूं, इस मंत्र को बोल देना। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिख दूंगा। पिछले वाले वीडियो में भी बताया था। तो आपको क्या बोलना है? गोत्रस्मत पितामह। आपको अपने गोत्र का नाम लेने हैं और आपको अपने पितामह का नाम लेने हैं। फिर आपको बोलना शर्मा वसु रूपत तृप्तिया निदम तिलोदकम गंगा जलवा तस्मय स्वधा नमः तस्मय शोधा नमः तस्मय शोधा नमः। इस मंत्र को पितामह को 3 बार जल देते हुए बोलना है। तो आपके पितामह इसे प्राप्त करते हैं और उन तक जल्दी पहुंचते हैं। आप में इसे अधिकतर लोग पूछ रहे थे, क्या पितृपक्ष में भगवान की पूजा करना चाहिए? बिल्कुल ही भगवान की पूजा करना चाहिए, क्योंकि भगवान ने ही पितरों को बनाया, ना कि पितरों ने भगवान को। पितृपक्ष में भगवान की पूजा कर सकते हैं। पितृपक्ष में तो बहुत सी जगह पे भागवत होते हैं। इसे पितृ की आत्मा को शांति मिलती है। आप में से अधिकतर लोग उस दिन कमेंट कर रहे थे, गुरुजी पितरों को जल कितने बजे देना चाहिए? तो पितरों को जल देते समय आप जो है ध्यान रख सकते हैं। टाइम का वो है 11 से 12:30 बजे के बीच। और हो सके तो आप जो हैं जनेऊ धारण करते हैं तो जनेऊ पहने। आप में से अधिकतर लोग ये भी कुछ पूछ रहे थे कमेंट करके कि गुरुजी आप हमें बता दीजिए कि पितृपक्ष जो है मृत्यु हो जाए तो क्या करें? पितृपक्ष में मृत्यु हो जाए तो व्यक्ति सीधे पितृलोक में जाते हैं, देवलोक में जाते हैं। सभी स्थान खाली होते हैं। घर में पितरों का स्थान कहां होना चाहिए? तो घर में पितरों के जो तस्वीर है, जो स्थान, वह उत्तर दिशा में आपको लगाना चाहिए और उनके मुंह दक्षिण दिशा की तरह होना चाहिए, क्योंकि जो दक्षिण दिशा होता है पितरों का स्थान माना जाता है। यम का दिशा होता है और मृत आत्मा जीतने भी होते हैं। इनके तस्वीर हमेशा दक्षिण दिशा की तरफ ही लगाना चाहिए। अगर आपके मन में कोई और क्वेश्चन है, कोई डाउट है, तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। बिल्कुल ही मैं ऑनलाइन आऊंगा तो बिल्कुल मैं आपकी मदद करूंगा। तो आज मैंने इतनी खूबसूरत वीडियो बनाई है, कृपया एक लाइक जरूर करें और लोगों तक वीडियो को पहुंचाएं, शेयर करें, कमेंट करें। क्या पता कब किसी की लाइफ बदल जाए। सच्चे दिल से कमेंट में जरूर लिखें। जय श्री